दोस्तों, सोशलिस्ट रिपब्लिक ऑफ वियतनाम दक्षिण पूर्व एशिया का एक देश है। यह 3,11,699 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल और 96 मिलियन की आबादी के साथ दक्षिण पूर्व एशिया की मुख्य भूमि के पूर्वी किनारे पर स्थित है, जो इसे दुनिया का 16वां सबसे अधिक आबादी वाला देश बनाता है। वियतनाम की सीमा उत्तर में चीन और पश्चिम में लाओस और कंबोडिया से लगती है। यह थाईलैंड की खाड़ी के माध्यम से थाईलैंड के साथ और दक्षिण चीन सागर के माध्यम से फिलीपींस, इंडोनेशिया और मलेशिया के साथ समुद्री सीमा साझा करता है। इसकी राजधानी हनोई है और इसका सबसे बड़ा शहर हो ची मिन्ह सिटी है। वियतनाम के राष्ट्रपति वो वैन थुओंग और प्रधानमंत्री फाम मिन्ह चिन्ह हैं।